हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग जा रहे हैं फ़ोटो खींचने। इसकी बर्थडे है, इसकी बर्थडे के फ़ोटो खींचने हैं और हम सब भी फ़ोटो शूट करेंगे, वीडियो शूट भी करेंगे, रील शूट भी करेंगे। देख सकते हो आप लोग हमारी बाबू को। चलो चलते हैं। ये मोवड़ी है ये। चलो चलते हैं, चलो चलो। बाद में भाई, बाद में डबल खींच नहीं। कर सकते हो आप लोग। हमारा मजा रखता है एकदम टिकटॉक। खाली यही टिकटॉक है, बाकी के तो उजड़े हुए हैं। आ चुके हैं हमारे स्टंट पॉइंट पे, दूसरे नंबर का स्टंट पॉइंट। ये देख सकते हो आप लोग, मोवड़ी राइडर आ चुका है। ओ भाई, गांड फट गई थी। चलो एक व्हीली तो बनती है, अभी देखते हैं लगेगी कि नहीं लगेगी। पहले व्हीली मारना तो जरूरी है, प्रैक्टिस चलती रहनी चाहिए। गाड़ी स्टार्ट कर। राम भरोसे। हाय एक नंबर, क्या बात लगी ना। चलो एक टोपी, एक टोपी। और वीली तो आज खतरनाक ही लग गई थी। टोपी भी देखते हैं लगेगी क्यों नहीं लगेगी। नहीं रे, टायर ग्रिप नहीं पकड़ रहा। लगी लगी लगी। चलो चलेगा, बाद में मारेगा फिर से। हम लोग पहले फ़ोटो शूट वगैरह ख़त्म कर लेते हैं, वीडियो शूट, रील शूट, बाद में एक टोपी मारेगा। पहले फ़ोटो खींचते हैं। मज़ा तो आया पहले ही व्हीली में। देख सकते हो आप लोग, हम लोग पहले फ़ोटो खींच लेते हैं, बाद में फिर से स्टार्ट करेगा। सो गाइस, फ़ोटो शूट हमारा हो चुका है। देख सकते हो ये हमारी बाबू, और वहाँ पे और एक नई आई है, न्यू मॉडल है। और ये देख सकते हो हमारी पब्लिक भी आ चुकी है। अब हम देखते हैं ट्राई।
देख सकते हो आप इसे। और ये देख सकते हो आप लोग न्यू मॉडल, दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। ये 200 न्यू मॉडल है। ये बहुत प्यारा लगता है इसका ये वाला सीन, बहुत प्यारा। कंट्रोलिंग भी इसका अच्छा है, पहले वाली से तो अच्छा ही है। चलो गाइस इसकी भी टेस्ट ड्राइव ले लेते हैं आज, देखते हैं कितनी भागती है। चलो भगाते हैं, डायरेक्ट ही भगाना चालू करते हैं। और थोड़ी कम फील हो रही है, लेकिन कंट्रोलिंग एक नंबर है इस गाड़ी का, देख ही सकते हो। बहुत ही बढ़िया गाड़ी है, बाइक तो एक नंबर है। ये नई ली है अभी, कंट्रोलिंग वगैरह एक सब कुछ बढ़िया, ज़्यादा दूर तक नहीं जाएगा, यहीं से ही चलते हैं। कंट्रोलिंग बहुत बढ़िया है, कंट्रोलिंग एक नंबर है गाड़ी का। दिल्ली उठा सकते हैं गैस पर, ट्राई करना जाता है। आगे से इधर पब्लिक है, आगे जाकर ट्राई मारेंगे। पब्लिक में मज़ा नहीं आएगा, पब्लिक चिल्लाने लगती है, साली कुछ भी बोलती है। ये आगे जाकर देखते हैं क्या सीन सब बना है इसका। चलो यहाँ 200 है, लगेगी तो बहुत पहले मैं 200 पे ही करता था व्हीली वो, लेकिन देखते हैं गाड़ी का चले जाने दीजिए। एक नंबर बहुत ही बढ़िया लगती है इसमें, बाइक अच्छी है, गिली वगैरह बढ़िया लगती है। क्या ही गिली बजी थी, बिगिनर्स के लिए ये बाइक परफेक्ट है। ये गिली अच्छी लगी, गेयर ज़्यादा लंबी तक नहीं खींच रही है बाइक। सो गाइस हम लोग तो सब कुछ फोटो शूट बूट सब कुछ ख़त्म करके अभी बैठे, और एक दोस्त आ रहा है, देखते हैं। लगता है आने लगा कि राइडर जाते हुए क्या ही आवाज़ है गाड़ी की। आहा आइए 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 आइए, अरे भाई राइडर आ रहे हैं गाइस, राइडर देख ही सकते हैं आप लोग। ये आ रहे भाई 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 एक विली, भाई एक विली, हम क्या बोले भाई, एक विली बहुत गंदी विली लगती है इसमें। भाई लो ना भाई, हमारे लिए एक विली नहीं हो सकती आपसे, लो ना भाई। नहीं लो ना भाई, लो ना सालो। हाँ कोई बात नहीं, मारो। और ये हमारा बाबू आ चुका है बहुत दिनों के बाद। तुम्हारी दुकान पे लाइट ही नहीं थे। ओ देख सकते हो आप लोग, ये कौन सा एग्जॉस्ट है, कौन सा है, गांड फाड़ू एग्जॉस्ट है ये, देख सकते हो आप लोग। ओ एक बार और अमेरिका क्या कहता था, क्या हो तुम, आज हम कहते तू क्या है बे। हमें क्या ही बात है, ओ भाई हमारे भाई, मार मार एक नंबर। ओ मारने मेरे को नहीं आती भैया, मारना लेना चूतिए, मारना साले। नहीं वाला था हमारे बाजू, कोई बात नहीं, वो तो ऐसा ही होता है। स्टैंड ले लो, स्टैंड 2-3 मार के ही आना। रात में 12 गेम करेगा तो लाइट
चल भाई उठा। आ, आ, क्या आवाज सुनाओ ना भैया। भैया आपकी जी900 का आवाज सुनाओ ना। आग निकलनी चाहिए भयंकर। हाँ और बहुत बढ़िया भैया। हम थैंक यू यहाँ पे आने के लिए। चलो गाइस बहुत मौज मस्ती कर ली, अभी निकलते हैं। ये देख सकते हैं हमारा विली मास्टर आ चुका है। ये 200 माँ चुक गए। या। ओ भाई कहाँ से ले कुछ लोचा आ चुका है गाइस। ऐसे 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 हो रहा था पानी का रहा था। अभी देखते हैं वहाँ पे खड़े रहते हैं। वहाँ पे हमारे पहले नंबर के स्टंट पॉइंट पे वो हमारा आजकल का फेवरेट स्टंट पॉइंट है। देखते हैं अभी खड़े तो रहते हैं। हाँ मज़ा आ गया यार, माइंड फ्रेश हो गया। तबीयत थोड़ी सी ख़राब ही है फिर भी चलो अब ब्लॉग स्टार्ट करना चालू किया है तो लगातार डालूंगा ही ब्लॉग। एक ब्लॉग में ये पेंटिंग में ही रहेगा। तो भी मारते हैं। नहीं लगी, टायर स्लिप हो गया, टायर स्लिप हो गया। लगी तो सही। मज़ा आया मज़ा आया। बिजली मारने में अलग ही सुकून मिलेगा। बिजली तो बिजली ही होती है। चल मार, उठा साले उठा। देखता हूँ मैं भी, उठा चल। अरे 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 बाय बाय। खतरनाक है। चलो फोटो शूट करते हैं इधर में, फोटो खींच लेता है, बाद में मिलता हूँ आपको थोड़ी देर में। A few moments later. चलो भाई हमने फोटो शूट सब कुछ खत्म कर लिया, अभी घर जाने वाले हैं। देख सकते हो शाम भी हो चुकी है। चलो धीमे धीमे चलो देख सकते हो आप लोग, इस लोगों ने भी ये बाइक चेंज ये गांड खुजली गांड मस्ती इसकी बंद नहीं होती। चलो गाइस चलते हैं अभी। आ चुके हैं हमारी चाय पीने की जगह पे। चलो ये आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। दूसरे वो व्लॉग में आपको जल्दी ही दिख जाऊंगा, मैं डेली डालने की कोशिश करूँगा। ठीक है चलो बाय बाय।
मिलते हैं जल्दी ही। और लाइक्स लोग पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कर सकते हो आप लोग, आपकी मर्जी। ठीक है, चलो बाय बाय।